सिर्फ 1 चम्मच रात को पी लो। छाती में जमा हुआ कफ बलगम जो है मल के द्वारा या मुंह के द्वारा निकल जाएंगे और छाती बिल्कुल साफ हो जाएगी। सिर्फ 1 ही चम्मच पीने से दूसरे चम्मच की जरूरत भी नहीं होगी। इसके लिए आपको 1 चम्मच लेनी है, उसमें हल्का सा घी लगाना, शहद और उसके साथ ही चुटकी भर काली मिर्च पाउडर, नमक और हींग डालिए और उसके साथ ही आपको हल्दी पाउडर लेना है। इन सबको हल्का सा गर्म करके रात को पी जाना है। उसके बाद ना पानी लेना है और कुछ भी नहीं लेना है। अगले दिन आप देखेंगे आपका गला बिल्कुल साफ है, आपके छाती से कफ भाग जाएगा और यह पूरे परिवार को पिला सकते हो। दोस्तों, अभी तक आपने हमारे पेज को फॉलो नहीं किया तो अब कर लो ऐसे बेहतरीन नुस्खों के लिए।